इस एरोप्लेन से लाखों मछलियां जमीन पर गिराई जा रही है और ऐसा अमेरिका हर साल करता है। दरअसल ये मछलियां वहां मौजूद पहाड़ों पर बनी लेक्स में गिराई जाती है, क्योंकि जो लोग पहाड़ों पर हाइकिंग करने जाते हैं वो खाने के लिए इन मछलियों को पकड़ते हैं। इसीलिए अगर इनको लेक्स में नहीं गिराया गया तो वो सभी लोग भूखे मर जाएंगे। लेकिन इसके अलावा दुनिया में कई जगह ऐसी भी है जहाँ मछलियाँ अपने आप आसमान से गिरती रहती है, और इसके पीछे जब इन्वेस्टिगेशन करी गई तो पता चला कि ये किसी प्लेन से नहीं गिराई गई, बल्कि जितने भी तूफान या चक्रवात समंदर से उठते हैं वो पानी के साथ साथ इन मछलियों को भी उड़ाकर ले जाते हैं, और फिर जहाँ से ये गुजरते हैं वहाँ मछलियाँ भी अपने आप